रहमान रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू TKS ऑनलाइन क्लासेस। आई एम हरम रहीम ऑफ सीनियर कैंपस। टुडे वी विल स्टडी अबाउट सोशल स्टडी ऑफ क्लास 6। टुडे इज गुड मैसेज। समटाइम इट्स वेरी हार्ड टू मूव ऑन, बट Once you move on, you will realize it was the best decision you have ever made. Okay, students, take out your social study book. Chapter number 1, page number 1. Civilization and Empires of South Asia. What is the name of our chapter number 1? Civilization and Empires of South Asia. Okay, students, book should be in your hands and there should be also pencil. So, civilization. What is civilization? Civilization means the social process whereby society achieve an advanced state of development and organization. We can also call them tehzeeb. Urdu mein iska meaning tehzeeb bhi hota, means the way of life we are living there. Jis tarike se hum life ko spend kar rahe hain, usko hum civilization kehte hain. And empires. What is meant by empire? A group of countries under a single authority. ठीक है, बहुत सारी कंट्री जो है जब किसी एक पर्सन के अथॉरिटी में हो, यानी एक बंदा उसको रूल कर रहा हो, उसको हाँ एम्पायर कहते हैं, जिसको हम उर्दू में सल्तनत भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सल्तनत ऑफ साउथ एशिया। ठीक है, साउथ एशिया, जनूबी एशिया भी हम कहते हैं। डू यू हैव द नेम ऑफ एशिया? एशिया किसे कहते हैं? एशिया इज अ कॉन्टिनेंट। व्हाट इज एशिया? एशिया इज continent. Students, how many continents are there? Anyone who wants to give me the answer, how many continents are there? Raise your hands. No one? Okay. There are 7 continents. What is continent? Yes, Anam Shetty. Unmute your mic. Yes, Anam. How many continents are there? Anam? Seven, very good. So there are 7 continents. Good. What is continent? Continent is a large area of land. ठीक है, the earth is divided into 2 parts. How many parts? 2 large parts, water and land area. So the land area is called continent and the water area is called ocean. So there are 7 continents. How many continents are there? 7 continents. So in what are the name of that 7 continents? Europe, Asia, Africa. It is not the map of, it's not a world map. ठीक है, मैं आपको introduction दे रही हूँ, अभी हम इस map की तरफ नहीं आए, ये world map नहीं है. So world map, there are, yes, map, 7 continents are there. Europe, Asia, Africa, North America, South America, Antarctica and continent Australia. It is also called continent Australia and Oceania also. ठीक है, उसको दोनों कहा जाता है, कहीं पर continent Australia लिखा होता है, कहीं पर Oceania. So there are 7 continents. कितने continents हैं? 7 continents. 7 continents में ये continent Asia की बात कर रहे हैं, और continent Asia as it is the largest continent. ये हमारे पास largest continent है, और इसमें 60% of the earth population यहाँ पर मौजूद है. इस largest continent south Asia, ये Asia continent की southern part, यानी south side की बात कर रही है. This is the map of south Asia. ये कौन सा map है हमारे पास? South Asia का map है. So in this chapter we will study about the civilization and empires of South Asia. यानी जो South Asia जो है, यहाँ पर जोन जोन सी countries include हो रही हैं, उनकी civilization, उनकी empire, उनकी सल्तनत के बारे में हम study करेंगे. Before going further,
First of all, you have to know about the countries which are located in South Asia countries. ठीक है, वो countries जो South Asia में include हैं, हमने तो बता दिया that South Asia ठीक है हमारे पास है, उसमें different countries हैं. There are 6 countries including in South Asia. ठीक है, कितनी countries हैं? 6 countries. 6 countries हमारे पास हैं जो include हो रही हैं हमारे पास यहाँ पर. फर्स्ट इज पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल एंड भूटान. स्टूडेंट यू हैव टू लर्न द नेम ऑफ दीज कंट्रीज. ठीक है, उसके बाद हम फर्दर जाएंगे दैट यू नो द कंट्रीज इंक्लूडेड इन साउथ एशिया. सो नंबर 1 इज पाकिस्तान, नंबर 2 इज इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल एंड भूटान. So there are 6 countries in Pakistan, in South Asia. South Asia में हमारे पास 6 countries include हो रही हैं. ठीक है, how many countries? 6. However, कुछ जगह पर Maldives और अफगानिस्तान को भी South Asian जो है South Asia location में include किया जाता है, but majorly main हमारे पास ये 6 countries हैं. ठीक है, तो साउथ एशिया कंट्रीज हाउ मैनी आर दीज. नाउ आफ्टर दैट आई विल आस्क यू. ठीक है, मैं आपका माइक स्विच अनम्यूट करूँगी तो आपने मुझे बताना है हाउ मैनी आर दीज. दीज आर 6. सो द कंट्रीज इंक्लूडेड इन साउथ एशिया आर पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल एंड भूटान. ओके स्टूडेंट्स, नाउ आई विल आस्क यू. ओके Yes, Hamna Hafsa, I am switching off your mic. You have to tell me the name of the countries included. Yes, Hafsa, Hamna, unmute your mic. Hafsa, Hamna, unmute your mic. Yes, Hafsa. Yes, tell me the name of the 6 countries. Yes, yes. Yes, yes. Very good. Very good. So thank you, Hafsa. Okay, now raise your hand anyone who wants to tell me the name of the 6 countries, South Asian countries. Anyone raise your hand. Yes, Hafsa Umar. Yes, Hafsa Umar, tell me the name of countries. Pakistan. Yeah. Yes. Yes, then? Yes. Very good. So, thank you, Hafsa Umar. Okay, so there are the 6 countries included in South Asia. Okay, first, now, I am telling, now we know about the location of these countries. Okay? आपको नेम याद हो गए दैट कंट्री इंक्लूडेड इन साउथ एशिया, के साउथ एशिया में कौन कौन सी कंट्रीज इंक्लूड हैं. अब उनकी लोकेशन आपको होगी. स्टूडेंट्स, इफ़ द मैप इज़ नॉट क्लियर तो आपके पास बुक अवेलेबल है. दिस इज़ आल्सो द मैप ऑफ साउथ एशिया. बट अगर आपको यहाँ पर इशू हो रहा है तो आप यहाँ पर भी देख सकते हो. So students, now number 1 was Pakistan. It's not necessary कि हम जो है series wise name याद करें, आप randomly बोल सकते हैं. Clear? So this is, can you see this location, the green color? मैंने आपके लिए यहाँ पर जो green color show किया हुआ है, it's showing that it's a पाकिस्तान, लोकेशन ऑफ पाकिस्तान. ठीक है, ये साउथ एशिया में हमारे पास है पाकिस्तान, तो ग्रीन कलर पे जो ये दिस इज द कंट्री पाकिस्तान. कैन यू सी द ब्राउन शेड? ये आपको ब्राउन शेड नज़र आ रहा है. हफ्सा, यस, व्हाट डू यू वांट टू आस्क? यस हफ्सा, हफ्सा उमर, यस हफ्सा उमर, योर हैंड. ओके ओके, सो पाकिस्तान, द ब्राउन शेड शोज दैट इट इज इंडिया. ठीक है, पाकिस्तान, इंडिया. देन कैन यू सी द येलो कलर? इट्स नेपाल. द रेड कलर्स भूटान. द पिंक कलर इट्स बांग्लादेश. एंड द लास्ट वन हियर इट इज श्रीलंका. पाकिस्तान, इंडिया,
Nepal, Bhutan, Bangladesh and Sri Lanka. So there are the 7 countries included in साउथ एशिया. बच्चे इस साउथ एशिया की 7 कंट्रीज और लोकेशन को डिटेल में समझ लें, बिकॉज फर्दर जितने चैप्टर हैं हिस्ट्री के उसमें हम साउथ एशियन कंट्रीज सब कॉन्टिनेंट इसी के बारे में हम स्टडी करेंगे. तो यू शुड क्लियरली नो अबाउट द लोकेशन एंड द नेम ऑफ द कंट्रीज. क्लियर? सो पाकिस्तान, इंडिया, यू कैन रिवाइज विद मी स्टूडेंट्स. पाकिस्तान, इंडिया, Nepal, Bhutan, Bangladesh and Sri Lanka. These are the 6 countries. However, I told you in the start कि कहीं पर हमारे पास अफगानिस्तान और मालदीव्स भी कहा जाता है कि इसकी लोकेशन में साउथ एशियन कंट्रीज़ में आता है. तो मैंने आपके लिए मालदीव की लोकेशन थोड़ी सी शो की हुई है. Here is the Maldives. ठीक है, आपकी बुक में मेंशन नहीं है लेकिन हमारे पास मालदीव्स और अफगानिस्तान भी थोड़ा बहुत जो है साउथ एशियन कंट्रीज़ में इंक्लूड होता है. लेकिन मेजरली वी हैव ओनली द 6 कंट्रीज़. ठीक है, पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश एंड श्रीलंका. इज़ दैट क्लियर नाउ? ओके, नाउ गोइंग फर्दर. दीज आर द कंट्रीज, साउथ एशियन कंट्रीज. नाउ कैन यू सी दिस मैप? दिस एरिया इज बाउंडेड बाय द अदर्स कंट्रीज. ठीक है, जैसे हम पाकिस्तान का नहीं कहते कि पाकिस्तान की नेबरिंग कंट्रीज हैं. ठीक है, हमारे पास अफगानिस्तान, ईरान, इंडिया एंड चाइना. सेम एज साउथ एशियन जो हमारे पास है, सदर्न एशिया साइड जो है उसके भी बाउंडेड कुछ कंट्रीज होंगी. ठीक है, so you should know the name of these region. ठीक है, the area bounded by the south region, यानी south Asian के map जो है जिसमें ये countries include है 6, इसके neighbors में कौन कौन सी countries या कौन कौन से region include होते हैं. area bounded by south Asia, so you have to learn first of all the name, then उसकी location मैं आपको समझाऊंगी. clear? First of all, area bounded by the South Asian countries. Yes, the first is Iran, Arabian Sea, Bay of Bengal, Myanmar, China, and Afghanistan. So the area bounded by South Asian countries, ये वो countries हैं, ये वो regions हैं जो कि South Asian, यानी कि South Asia का जो location है या map है उसके इर्द गिर्द मौजूद हैं. ठीक है, आप इन short concept clear करने के लिए neighboring भी कह सकते हैं. So Iran, can you see the location of Iran? China, Myanmar, Bay of Bengal, Arabian Sea and Afghanistan. These are the countries bounded by South Asian. ठीक है, so हमारे पास ये जो South Asian है वो bound इन countries क्या हुआ हुआ है. What are the location? Now how the location? First of all you know कि हम इस location के कौन सी countries कहाँ पर हैं, हम उसको कैसे read कर सकते हैं. ठीक है, so look at this compass rose. पहले compass हमारे पास rose जो है ये समझेंगे, इसको हम compass rose कहते हैं. Through this we can easily know the location of the countries. हमारे पास ये compass rose है, north, south, east, west. In the previous classes you have learned about this compass rose. ठीक है, आपको इनका पता होगा. Once again I am repeating, north, south, east, west. ठीक है, ईस्ट एंड वेस्ट में अक्सर कन्फ्यूजन होती है क्योंकि कोई लेफ्ट साइड पर राइट साइड पर स्टैंड होता है. दैट द सिंपल वे आपको लर्न करने का कि ईस्ट एंड वेस्ट कौन सा है, सो योर राइट हैंड. आप लोग खाना किस हाथ से खाते हो? राइट हैंड से खाते हो. सो राइट हैंड इज ईस्ट. राइट हैंड हमारा ईस्ट साइड होता है एंड द लेफ्ट वन इज वेस्ट. ठीक है, नॉर्थ एंड साउथ, टॉप एंड बॉटम तो हो जाता है लेकिन जैसे कि टीचर क्लास में भी पढ़ाती है तो बोर्ड के आप अपोजिट में होते हो तो आपका ईस्ट दूसरा बन जाता है. सो हमारे पास ईस्ट जो है वो कौन सी साइड होती है? द राइट हैंड ईस्ट. ईट, ईट से निकला हुआ है तो आपको ईजिली लर्न रहे होगा कि ये हमारे पास ईस्ट है. राइट एंड देन वेस्ट. नाउ द लोकेशन ऑफ दीज रीजन्स. ठीक है, साउथ एशियन कंट्रीज और हमारे पास एरिया बाउंडेड बाय दैट, इनमें कन्फ्यूज नहीं होना. हम एंड में दोबारा रिवाइज करेंगे लेकिन इनमें कन्फ्यूज आपने बिल्कुल नहीं होना. दे आर सेइंग अबाउट द ईरान.
ठीक है, ईरान इज इन द वेस्ट. कैन यू सी, अगर मैं आपके लिए यहाँ पर कंपस रोज बनाऊंगी तो आपको बहुत इजीली शायद समझ आ जाए कंपस रोज. ठीक है, मैंने यहाँ पर आपके लिए थोड़ा टेढ़ा हो गया कंपस रोज जो है ड्रॉ किया है ताकि आपको इजीली समझ आ जाए. हमने कहा ईरान इज इन द वेस्ट. ठीक है, कहाँ पर है? वेस्ट साइड पे. कैन यू सी वेस्ट? इट्स अ वेस्ट, ईस्ट, नॉर्थ एंड साउथ. ठीक है, सो ईरान इज इन विच साइड? टुवर्ड्स द वेस्ट. लोकेशन ऑफ ईरान इज, ईरान इज इन द वेस्ट. क्लास, आई विल आस्क यू द क्वेश्चन, सो बी अटेंटिव. ईरान कौन सी साइड पे है? ईरान इज इन द वेस्ट. नाउ अरेबियन सी साउथ वेस्ट. अब ये साउथ वेस्ट या सदर्न वेस्टर्न साइड भी इसको कहा जाता है. अब ये हाफ आ गया. कैन यू सी कि ये बिल्कुल साउथ पे नहीं है? ठीक है, नॉ ये टोटली वेस्ट साइड पे है, नॉट साउथ नॉट वेस्ट. सो क्या हुआ आप लोगों को? ओके, पिक शो नहीं हो रही. ओके वेट, मैं आपके लिए थोड़ा जूम कर लेती हूँ. वेट बच्चे, अब कुछ क्लियर है आपको? कोई इश्यू नहीं है, मैं आपको ये पिक्चर जो है फॉरवर्ड भी कर दूंगी. थोड़ा क्लियर हुआ है अब आपको? ओके, सो द वेस्ट एंड साउथ. तो हमारे पास अरेबियन सी साउथ वेस्ट साइड पर है, यानी साउथ नीचे की साइड पे है एंड देन वेस्ट. सो अरेबियन सी इज लोकेटेड टुवर्ड्स द साउथ एंड वेस्ट. ओके, द पिक्चर इज नॉट क्लियर. ओके वेट, ज़्यादा तो ज़ूम हो ही नहीं रहा. ओके स्टूडेंट्स, नाउ इट इज क्लियर, पर वो फिर पिक्चर फोकस क्लियर नहीं आ रहा. नाउ होपफुली इट्स क्लियर. नाउ अरेबियन सी साउथ वेस्ट. ओके, बे ऑफ बंगाल. बे ऑफ बंगाल हमारे पास कहाँ पर हो रहा है? साउथ ईस्ट पे हो रहा है. ठीक है, हमारे पास बे ऑफ बंगाल जो है हमारे पास साउथ ईस्ट पे हो रहा है. साउथ ईस्ट पर हमारे पास है बे ऑफ बंगाल, साउथ एंड ईस्ट. ठीक है, सदर्न साइड ऑफ ईस्ट. ये नॉट टोटली लोकेटिंग टूवर्ड्स द ईस्ट, नॉट ऑन द सदर्न साइड. साउथ साइड पे भी पूरा लोकेट नहीं हो रहा. सो बे ऑफ बंगाल इज लोकेटेड इज इन द साउथ ईस्ट. देन इट इज म्यांमार. म्यांमार इज लोकेटेड टूवर्ड्स द ईस्ट. ठीक है, ये एक्यूरेट हमारे पास जो है वो ईस्ट साइड पे मौजूद है. नाउ द चाइना. द चाइना इज टूवर्ड द नॉर्थ ईस्ट. ठीक है, वो हमारे पास नॉर्थ और ईस्ट, टोटली नॉर्थ साइड पे हमारे पास नहीं है. नॉर्थ ईस्ट इज द लोकेशन ऑफ द चाइना, सो इट इज द नॉर्थ ईस्ट. एंड देन इट्स अफगानिस्तान. अफगानिस्तान इज इन द नॉर्थ वेस्ट. ये हमारे पास नॉर्थ साइड है. ठीक है, नॉर्थ साइड, और ये हमारे पास वेस्ट है. सो इट इज लोकेटेड इन द नॉर्थ वेस्ट. कौन सी साइड पे है हमारे पास? नॉर्थ वेस्ट. सो स्टूडेंट्स, अगेन आई एम रिवाइजिंग फॉर यू दैट देयर आर, अगेन डोंट बी कंफ्यूज विद द कंट्रीज इंक्लूडिंग साउथ एशियन कंट्रीज एंड द एरिया बाउंडेड बाय दैट. ठीक है, यानी ये कंट्रीज साउथ एशियन कंट्रीज हैं और इसके इर्द गिर्द जो कंट्रीज लोकेट कर रही हैं और कहाँ पर कर रही हैं, ये वो रीजन है. इनमें आपने कन्फ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी. ठीक है, अगेन आई एम रिवाइजिंग दैट द कंट्रीज इंक्लूडेड इन साउथ एशिया आर पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल एंड भूटान. दीज आर द सिक्स कंट्रीज, साउथ एशियन कंट्रीज. नाउ ये वो कंट्रीज हैं जो कि साउथ एशियन कंट्रीज के बाउंडेड हैं. मैंने आपको बताया था ये हमारे पास जो शेड्स नज़र आ रहे हैं, कलर्स नज़र आ रहे हैं, ये कौन सी कंट्रीज हैं? साउथ एशियन कंट्रीज हैं हमारे पास. और रीजन बाउंडेड बाय, ठीक है, ये इसके इर्द गिर्द की कंट्रीज हैं जो मैंने आपको बताया बाउंडेड हुआ है. मतलब इन कंट्रीज ने साउथ एशिया को बाउंड किया हुआ, यानी ये इसके दरमियान में है, मौजूद है. जिस तरह हमारे पास, हम ओनली पाकिस्तान की बात करें तो आप सबको
पता है कि पाकिस्तान की 4 नेबर्स कंट्रीज हैं, ठीक है, अफगानिस्तान, ईरान, इंडिया एंड चाइना, और पाकिस्तान के सदर्न साइड पे अरेबियन सी है हमारे पास। सो इसी तरह सदरन हमारे पास जो है एशियन कंट्रीज जो हैं उसके जो बाउंडेड कंट्रीज हैं वो कौन कौन सी हैं, ईरान। हरी अप ऑल ऑफ यू स्टूडेंट्स, आप लोग भी अपने घर में इसको मेरे साथ रिपीट करें ताकि आपको लर्न हो जाए इनके नेम, ईरान, अरेबियन सी, बे ऑफ बंगाल, म्यांमार, चाइना एंड अफगानिस्तान, दीज आर द कंट्रीज बाउंडेड बाय सदरन एशिया। ओके स्टूडेंट्स, क्लास इज ओवर, इंशाल्लाह टुमारो वी विल राइट द डिफिकल्ट मीनिंग ऑल्सो एंड आई विल आस्क यू द क्वेश्चन, क्लियर? All of you, take care. Allah Hafiz.